दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड के दरमियान जो पहला T20 मैच खेला जाना है, उसके मैच में वेदर अपडेट देंगे। वेदर की क्या अपडेट आ रही है ये बात करेंगे। और बात करेंगे हमारा दूसरा मुद्दा होगा स्काई एंड ECB ने, यानी कि इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने भी भाई कमेंट्री पैनल का ऐलान कर दिया। और बात करेंगे पाकिस्तान के कोच गैरी क्रिस्टन पाकिस्तान टीम को ज्वाइन कर चुके हैं। इन तमाम सिनेरियो के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा देना। बात का आगाज़ करते हैं सबसे पहले दोस्तों ECB और स्काई ने जो ना भाई कमेंट्री पैनल ऐलान कर दिया। और नासिर हुसैन जो हमेशा पाकिस्तान क्रिकेट की बहुत तारीफ़ करते हैं और ख़ास तौर पे किंग बाबर आजम की, भाई किंग बाबर आजम की तो वो दीवाने हैं और पाकिस्तान क्रिकेट के दीवाने हैं। वो हमेशा पाकिस्तान क्रिकेट की और बाबर आजम की तारीफ़ों के पुल बांधते हैं। वो कमेंट्री पैनल में शामिल हैं। इसके अलावा माइकल हैं जो जब वो क्या कहते हैं मोहम्मद आमिर पाकिस्तान टीम में आए थे और वापसी 5 साल के बाद, तो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का उनसे इंटरव्यू लिया था, शानदार किस्म का। वो शाम है, इशू है, मार्क वोच है, इन मॉर्गन है जो भैया बड़े ज़बरदस्त प्लेयर हैं इंग्लैंड के। और इसके अलावा ग्रीन और भैया एक बहुत बड़ा नाम कमेंट्री पैनल में आया है, मुझे बहुत अच्छा लगा, उसका नाम है स्टूअर्ट ब्रॉड। तो भैया पहला मैच खेला है ना है 22 मई को बुध के रोज़। और मैं बता दूँ यार, काफ़ी लोग कहते हैं यार मैच बता दे कौन से दिन हैं और कौन सी तारीख को। तो भैया पहला मैच खेला है ना 22 मई, दूसरा मैच खेला है ना 25 मई और तीसरा मैच खेला है ना 28 मई और आखिरी मैच होगा 30 मई को अव्वल के ग्राउंड में, ठीक है। और गैरी क्रिस्टन जो है ना वो टीम को ज्वाइन कर लिया। लेकिन मैं अब सीधा आपको बारिश की अपडेट देता हूँ, रेन की अपडेट, वेदर अपडेट। वो ये है कि भाई 70% 22 मई को जो पहला T20 मैच बुध के रोज़ पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10:30 बजे शुरू होना है। भाई 70% बारिश का इम्कान है। इसका साफ मतलब है कि भाई पहला मैच बारिश की नज़र हो सकता है। अगर बारिश हुई ना थोड़ी बहुत हुई, यानी कि एक वैसे तो इंग्लैंड लोकल टाइम के मुताबिक 6:30 बजे हैं, अगर आधा घंटा पौना घंटा बारिश हो भी जाती है तो कटौती वटौती करके हो सकता है 10-10 ओवर का मैच करवाया जा सकता है, या DL मैच के तहत भी मैच हो सकता है। तो देखते हैं यार क्या होता है। तो जैसी ही कोई वेदर की मज़ीद अपडेट आएगी आप लोग साथ शेयर करते रहेंगे। इसलिए बोलते यार चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि लम्हा बालम्हा अपडेट पाकिस्तान क्रिकेट की अपडेट इस प्लेटफॉर्म से आपको मिलती रहे। तो यार बार पाकिस्तान के काफ़ी शौकीन क्रिकेट पूछते थे, तो मैंने सोचा आप लोग साथ वेदर की अपडेट शेयर कर दें। चलें यार दोस्तों, अपना ढेर सारा ख्याल रखना और दुआओं में याद रखना। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।